ईद आने वाली है और हम सब सोच रहे हैं कि कुछ ऐसा मीठा बनाया जाए जो बनाने में बहुत ज़्यादा आसान हो और खाने में बहुत डिलीशियस हो। तो आज मैं ऐसे ही ज़बरदस्त मीठे की रेसिपी लेकर आई हूँ जो कि मिनटों में बन जाएगा और मिनटों में ही चट हो जाएगा। तो शुरू करते हैं आज की रेसिपी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मुस्लिम्स किचन। टेस्टी सा मीठा बनाने के लिए यहाँ पर मैंने पैन में पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। जैसे ही पानी गर्म हो जाएगा तो इसमें आधा कप मैक्रोनी डाल देंगे। यहाँ पर मैं स्मॉल साइज़ की मैक्रोनी इस्तेमाल कर रही हूँ। आपने भी यही साइज़ इस्तेमाल करना है, ज़्यादा बड़ा साइज़ इस्तेमाल नहीं करना। मैक्रोनी को बॉईल करने के लिए ना तो यहाँ पर आपने नमक डालना है ना ही ऑयल डालना है, बस इसी तरीके से इसको हमने बॉईल कर लेना है। जब ये सॉफ़्ट हो जाएगी तो इसको निकाल लेंगे और इसका पानी सारा अलग कर लेंगे और इसी तरीके से इसको स्ट्रेनर में पड़ा रहने देंगे ताकि सारा पानी निकल जाए। यहाँ पर सेवइयाँ हमने मैक्रोनी से थोड़ी सी ज़्यादा रखनी है, जब भी हमारा डेज़र्ट बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। कलरफुल सेवइयों की जगह आप दूसरी सेवइयाँ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जब आप दूसरी सेवइयाँ इस्तेमाल करेंगे तो इसको बॉईल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि वो बहुत जल्दी सॉफ़्ट हो जाती हैं, इसलिए इसको डायरेक्ट दूध के अंदर ही शामिल करेंगे। सेवइयाँ यहाँ पर बॉईल हो चुकी हैं, इसको निकाल लेंगे और इसका सारा पानी अलग कर लेंगे। ये भी रेडी हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। डेज़र्ट बनाने के लिए यहाँ पर मैं ले रही हूँ 1 किलो दूध, जिसको मैंने गरम कर लिया था, यानी बॉईल कर लिया था। अब यहाँ पर 6 टेबलस्पून चीनी डाल देंगे। यहाँ पर चीनी आप अपनी मर्ज़ी से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो यहाँ पर आप 8 टेबलस्पून तक चीनी भी डाल सकते हैं। चीनी जब अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगी तो इसके अंदर बॉईल की हुई सेवइयाँ डाल देंगे और जब आपने दूसरी सेवइयाँ इस्तेमाल करनी है तो डायरेक्ट इसको इसी तरीके से डाल देना है, बॉईल नहीं करना। सेवइयाँ डालने के बाद इसका बॉईल आने का वेट करेंगे और जैसे ही इसमें बॉईल आएगा तो इसमें कस्टर्ड का मिक्सचर डाल देंगे। यहाँ पर मैंने थोड़े से दूध के अंदर 2 टेबलस्पून कस्टर्ड पाउडर डाला था, वनीला फ्लेवर वाला, और उसको मिक्स करके दूध के अंदर शामिल कर दिया। जब कस्टर्ड पाउडर अच्छी तरीके से दूध में मिक्स हो जाएगा तो इसमें मैक्रोनी डाल देंगे जो बॉईल की थी। मैक्रोनी डालने के बाद आपने इसको लो टू मीडियम फ्लेम के ऊपर अच्छी तरीके से पकाना है। अक्सर जब हम घरों में सेवइयाँ बनाते हैं तो बच्चे ज़्यादा शौक़ से सेवइयाँ नहीं खाते, लेकिन जब आप इस तरीके से इसमें पास्ता शामिल करेंगे तो ये इतनी टेस्टफुल हो जाएगी, फ्लेवरफुल हो जाएगी कि बच्चे क्या बड़े भी इस पे हाथ नहीं रोक पाएंगे। तो मेरा मशवरा यही है कि जब आप ये बनाएं तो ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएं। सेवइयाँ बनाते हुए तकरीबन यहाँ पर मुझे 7 मिनट हो चुके थे और ये देखिए हमारा कस्टर्ड भी यहाँ पर अच्छी तरीके से बन चुका है। तो आपने इसी तरीके से 7 से 8 मिनट तक इसको अच्छा पकाना है। अगर आप इसको ठीक तरीके से नहीं पकाएंगे तो ये पानी छोड़ देगा और बहुत जल्दी पतला हो जाएगा। और यहाँ पर आपको मैं एक टिप देती चलूँ कि जब भी आप कस्टर्ड बनाएं तो लकड़ी का स्पून इस्तेमाल करें। इससे ये होता है कि कस्टर्ड हमारा बहुत जल्दी गाढ़ा भी हो जाता है और देर तक ये सेट भी रहता है। सेवइयाँ यहाँ पर रेडी हो चुकी हैं। इसको 1 घंटे के लिए रख देंगे फ्रिज में ठंडा होने के लिए, ताकि ये अच्छे तरीके से सेट हो जाए। यहाँ पर मेरे पास टाइम कम था, इसलिए मैंने इसको सिर्फ 15 मिनट के लिए ही रखा है। अब इसको हम डिश में निकाल लेंगे, लेकिन अब जब आप इसको ज़्यादा देर के लिए फ्रिज में रखेंगे तो ये बहुत अच्छा सेट हो जाएगा। अब इसमें मैं क्रीम शामिल कर दूँगी जो कि घर की ही बनी हुई है। तकरीबन ये 4 टेबलस्पून है। ये डालने के बाद इसमें कुछ फ्रूट शामिल कर देंगे। 3 अदद केले थे जिसको बारीक कट कर लिया और 1 एप्पल था, इसको भी मैंने बारीक कट करके इसमें शामिल कर दिया। साथ ही इसमें किशमिश और स्ट्रॉबेरी भी शामिल कर दी और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया। आप यहाँ पर अपनी मर्ज़ी से कोई भी फ्रूट शामिल कर सकते हैं और इस तरह से बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही टेस्टफुल हमारा आसान सा डेज़र्ट रेडी हो चुका है। डेज़र्ट की ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी। ईद की ऐसी ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।